अब अगर पूछा जाए तो कितना दर्द है? 50% तो 90% तो हो ही तो है। बाकी तो 90% कह रहे हैं इन वन सिटिंग, इससे ज्यादा क्या तो मेडिसिन भी ठीक नहीं करती। ये दर्द कैसे आया? मेरे को नहीं पता, सुबह से हो रहा है। रात को आराम से सोई थी, एकदम रिलैक्स होती। सुबह उठी और कहती मम्मा मेरा नेक पेन हो रहा है। सुबह गई भी थी ऑफिस, लेकिन आफ्टर लंच कहती अब तो मैं पॉसिबल ही नहीं, मैं नहीं जाऊंगी। कोई मेडिसिन ली? कुछ भी नहीं। क्यों? मतलब नहीं, मेडिसिन का मुझे लगा ही नहीं। दर्द है तो लेनी चाहिए ना। कुछ भी नहीं मेडिसिन। रिलैक्स रिलैक्स। थोड़ा सा होता है बेटा, थोड़ा रिलैक्स। फर्स्ट टाइम हुआ है दर्द? हाँ, इस तरफ मोड़ने में दर्द है कि इस तरफ? कितना मुड़ रहा है देखें। इसके बाद दर्द हो रहा है पर मैं मोड़ सकती ठीक है, अब 1 मिनट दो, मुझे थोड़ा सा दर्द सहन करो। आओ जाओ जाओ। कोई मंत्र वगैरह आता है? नहीं, कुछ भी नहीं आता। गायत्री मंत्र बोलते हैं। गायत्री मंत्र ही आता हो? नहीं। अब इस तरफ गर्दन मोड़ो। मेरे को दर्द यहाँ नहीं हो रहा है, मेरे को दर्द कहीं भी मोड़ी में, मेरे को उस पीछे वाले पॉइंट पे हो रहा है। सेंटर में लूज छोड़ो, लूज योर बॉडी। रिलैक्स। एक सेकेंड। इस तरफ लूज, आउट। रिलैक्स, सांस छोड़ो। प्लीज। इजी, गुड, रिलैक्स रिलैक्स, सीधा लेटो। बेटर? पता नहीं, इसमें कुछ समझ नहीं आया। हाँ, उन्होंने बोला है मुझे एक ही बार में सही कर देना, है ना? चेक। ठीक हो गया? हाँ। आपका जो दर्द आप लाए थे वो तो गया? नहीं। आप कहते मेरी नेक मूव ही नहीं हो रही है। हाँ, नेक तो मूव हो रही है। हाँ, वो वाला पार्ट हुआ, पर मेरे को यहाँ पे अनईजी नेक है। खड़े हुई, मतलब आपको पता पड़ जाए मुझको क्या हो रहा है। दोनों हाथ मेरे हाथ पे, हाथ इंटरलॉक करिए अपने दोनों हाथ, इंटरलॉक विद बोथ हैंड्स। नाउ पीछे आइए, पीछे आइए। अब चेक करिए, बैठ। कहाँ पे? बस अब नीचे ऊपर वाला चला गया है। अब सिर्फ ये वाला बाकी है कि मैं जब इधर मूव कर रही हूँ, इधर मूव कर रही हूँ, तो मेरे को इधर एक पॉइंट पे दर्द हो रहा है। ठीक है, मैं ये मान सकता हूँ कि 60-70% गया। यस। इतनी मार पिटाई के बाद भूत भी भाग जाते हैं। नेक को फॉरवर्ड रखने से प्रॉब्लम आई है, वो कहीं पे भी हो सकता है। स्क्रीन की वजह से पूरे दिन के स्क्रीन टाइमिंग रहता है, नीचे नीचे यार, चलो तो बैठे रहते हैं।
चेक। काफी अच्छा। हाँ हम्म हाँ अब लेफ्ट टर्न इसको- प्रॉब्लम इसको- लेफ्ट टर्न करने में थी था। वो तो भूल ही गए। हाँ, वो इसको कोहनी को पकड़ो। राइट पकड़। ये रखिए, कोहनी पकड़ो। अब चेक करिए। रेस्ट। ये ऐसे बोल रही जैसे WWF की फाइट चल रही है। ऐसा हो सकता है कि आधे 4 घंटे में थोड़ा और बेटर लगे, है ना? लूज। अब अगर पूछा जाए तो कितना दर्द है? हाँ, मेरे को बस यहाँ पे दर्द है थोड़ा सा, बाकी तो ठीक हो गया। यहाँ पे दर्द है थोड़ा हाँ। सा। इस तरफ से करके उल्टा लेट। रिलैक्स, रिलैक्स, लूज, रिलैक्स। मतलब वापस आना पड़ेगा? नहीं आना पड़ेगा। नहीं, अपना हो जाएगा हो गया क्योंकि आपकी। अभी 80% तो 90% तो हो तो गया। बाकी तो 90% कह रहे हैं इन वन सिटिंग, इससे ज्यादा क्या? इतना तो मेडिसिन भी ठीक नहीं करती। और ये आए थे ना तब नेक मूव नहीं कर रहा। आज नहीं हो रहा था, सुबह से नहीं होता ये, मतलब ऐसे एकदम स्टिफ रह के बात कर रही थी। हाँ। हमारे नाउ दिस साइड आई कांट लुक दिस हाँ, मेरे को क्रीम लगाने में भी इतना प्रॉब्लम हो रहा था, अभी तो ठीक है। चलो, थैंक यू। थैंक यू।